दोस्तों इस आदमी ने तो हद ही कर दी। इस आदमी ने तो कुत्ते को ही चमका डाला। सबसे पहले ये कुत्ते के फेस पे मास्क लगाता है, उसके बाद ये कुत्ते के पैर के सारे नाखून काट कर जितने भी गंदे बाल हैं उनको साफ कर देता है। उसके बाद ये कुत्ते के पैर पे लोशन लगा देता है। फिर ये कुत्ते के कान की मसाज करने लगता है, कुत्ते को भी मजा आने लगता है। उसके बाद ये कुत्ते के फेस पे क्रीम लगाता है। क्रीम लगाने के बाद ये उसकी दांत मांजता है। कुत्ते के तो मजे ही आ जाते हैं। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक जरूर करें।